मैं शराबी, मैं शराबी, मैं शराबी, मैं शराबी। अरे चिड़िया भाई, अब टोनी को क्यों परेशान कर रहे हो दारू पी के? ए टुनटुनी, तो हमारे बीच में क्यों आ रही? मुझे तो मेरी पत्नी से मतलब। अरे छोड़ो भाई, ये शराब वगैरह छोड़ो और अपने बच्चे के साथ एक नया जीवन